भाई चलिए अभी आपको दिखाते हैं इंडिया की सबसे लंबी रेलवे टनल जो है अपनी बनिहाल काजीकुंड रेलवे टनल, जिसको पीर पंजाल रेलवे टनल के भी नाम से जाना जाता है। अगर इस टनल की लेंथ की बात करें तो इसकी जो लेंथ है वो 11.27 किलोमीटर लंबी टनल है, जो कि जून 2013 में ओपन हुई थी भाई ये टनल। जो टनल के अंदर आएगा ना, हाँ दरवाजा बंद कर। ठीक है ठीक है। तो भाई टनल आएगी अभी, बहुत लंबी टनल आएगी, बहुत बड़ी, जो कि अभी आपको दिखाने के लिए जा रहे हैं। और ये जो टनल है ये अपनी काजीकुंड बनी जो अपना बारामूला उधमपुर रेल लिंक है उसका हिस्सा है। ये आ गई भाई, देखिए इंडिया की लॉन्गेस्ट रेल टनल, देखिए कितनी बड़ी है भाई, देखो देखिए भाई ये हम पहुंच गए जम्मू रीजन में, वादियां चेक करो। हाँ जी दोस्तों, पीर पंजाल वही रेंज है जो कि डिवाइड करती है जम्मू और कश्मीर रीजन को। और ये जो रेंज है ये अपनी मिड हिमालयाज में पड़ती है।
पीर पंजाल रेंज और वादियां देखो आगे यार, क्या वादियां हैं भाई देखो। वो रह गई पीर पंजाल रेंज पीछे ही।